हेलो दोस्तों, ललन ईवी इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सभी लोगों का स्वागत है। ये देखिए, आज मेरे पास रोजन ई बाइक का एक चार्जर बनने आया है और आप देख पा रहे होंगे ये बिल्कुल अभी डेड है। ऐसे मैंने तो फॉल्ट इसको डायग्नोस्ट कर दिया हूँ। मैं आपको बना करके फिर चेक करके दिखाता हूँ। यहाँ इसकी ये साइड की पूरी जो सर्किट होती है ये अभी ख़राब है। इसको मैं रिपेयर कर करके फिर आपको दिखाता हूँ। इसका डब्बा मैं दिखा रहा हूँ, ये देखिए यही इसका डब्बा है। ठीक है, ओके। हाँ दोस्तों, देखिए ये फाइनली चार्जर ओके हो गया है और आप देख पा रहे होंगे, यहाँ देखिए फ़ैन का भी आवाज़ सुन रहे होंगे। यहाँ देखिए एम्पियर भी आ गया है। ठीक है, नीचे देखिए मैं बैटरी से अपना कनेक्ट करके रखा हूँ। ठीक है, ओके।